रात के 2 बजे उठ के मैंने मीशो से इतने वायरल और सस्ते कपड़े मंगवाए कि दिल किडनी गुर्दे सब हिलने वाले हैं। और नेक्स्ट थी हमारी ये वाली अनारकली। भाई क्या कमाल की आई है, ले सकते हो। पर ये वाली तो इसी की जुड़वा बहन है, क्योंकि रंग का ही फर्क है, रूप तो बिल्कुल सेम टू सेम। ऐसी चीजें मेरे अंदर फिट, मजाक थोड़ी है, तो आप अपने अकॉर्डिंग देखना। पर ये वाला जितना सिंपल है ना उतना ही सुंदर है। इसके तो मैंने इतने रंग मंगवा डाले कि अब ये मेरे चित्त से भी उतर गया, दिल में तो छोड़ ही दो। लिंक के लिए मेरा कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना या पिन कमेंट्स, लिंक्स तो मिल ही जाएंगे।